हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों अभी मैंने अगले वीडियो में बताया था इस तरह से मैं ये साउंड किंग के ये SK 25,000 वाला जो एम्पलीफायर है मॉसफेट वाला, उसके ऊपर उसका साउंड बहुत अच्छा मैच हो गया। स्पीकर उसके ऊपर बहुत अच्छे काम करते हैं जो मैंने अभी नए नए बनाया है 3 स्पीकर। और जिसका आपको पता है ऊपर दो दो डॉगी साउंड के दो लगाए हुए हैं, मिड और ट्विटर। नीचे है वो सोनी का वूफर है। तो दोस्तों उसका मैं साउंड आपको सुनाता हूँ। बहुत अच्छा साउंड उसमें दे रहा है, तो मैं उसका साउंड आपको सुनाता हूँ जैसे मैंने प्रॉमिस किया था इस तरह से। दोस्तों मैं ये साउंड आपको सुनाने जा रहा हूँ।
दोस्तों यही साउंड था, बहुत अच्छा बजता है ये साउंड। SK25,000 वाला जो एम्पलीफायर है उस पर बहुत अच्छा सेट हो गया है ये दोस्तों। तो दोस्तों मैंने कहा बताया था इस तरह से, मैंने ये साउंड टेस्ट करके आपको सुना दिया। तो साउंड टेस्ट कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर लिखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।